तो हेलो गाइस दोस्तों, आखिर चींटियां एक लाइन में कैसे चलती हैं और भूकंप क्यों आते हैं। तो वेल गाइस, आज के इस वीडियो में कुछ अननोन फैक्ट के बारे में जानेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। फैक्ट नंबर 1, दोस्तों ट्रेन का आविष्कार साइकिल से पहले हो गया था। कोयले से चलने वाला पहला इंजन सन 1820 में बना था। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों टाइटैनिक जहाज इतना ज्यादा बड़ा था कि इस जहाज को हर दिन 600 टन कोयले की जरूरत होती थी और इस जहाज पर 860 क्रू मेंबर की टीम, जिसमें से 176 का काम सिर्फ कोयले डालने का था। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों गीजा का ग्रेट पिरामिड विश्व के 7 अजूबों में से एक अजूबा है। इस पिरामिड को बनाने के लिए 30 लाख मजदूरों ने 23 साल तक काम किया था। फैक्ट नंबर 4, हमारी पृथ्वी के अंदर 7 तरह के प्लेट्स होती है, लगातार घूमती रहती हैं। ऐसे में जब कोई प्लेट ज्यादा टकरा जाती हैं, तो पृथ्वी के नीचे जो ये मूवमेंट होता है, उसी का नतीजा ये भूकंप के रूप में नजर आता है। फैक्ट नंबर 5, दोस्तों जब चींटियां चलती हैं तो फेरोमोन्स नाम का एक केमिकल छोड़ती हैं। इसी केमिकल के जरिए चींटियां एक दूसरे के संपर्क में रहती हैं। तो अगर आपको सारे फैक्ट अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।